हेलो दोस्तों। आप देख सकते हैं मैं आज चिकन भात बनाया हूँ। आज थोड़ा तबीयत अच्छा नहीं लग रहा था, इसलिए जल्दी जल्दी आज थोड़ा ही बनाया हूँ दोस्तों। खाने का मन नहीं कर रहा था, भूख भी नहीं लग रहा था, इसलिए आज थोड़ा ही बनाया हूँ। आप सबको खाना होगा अगर जो, तो आप आ सकते हैं मेरे पास। बहुत अच्छा चिकन बनाता हूँ दोस्तों। आज कुछ ज़्यादा खाने का मन नहीं कर रहा था, तबीयत नहीं अच्छा था, इसलिए थोड़ा ही बनाया हूँ। खाना होगा तो आइए आप सब लोग। किस किस को चिकन पसंद है, आप आ सकते हैं मेरे पास।